गाइस, मेरी बाइक का पेट्रोल खत्म हो गया है। यहाँ कोई पेट्रोल पंप भी नहीं। यहाँ कोई पेट्रोल पंप भी नहीं। रोड बिल्कुल खाली है, लेकिन मेरे पास एक चीज है। यहाँ कोई पेट्रोल पंप भी नहीं। रोड बिल्कुल खाली है, लेकिन मेरे पास एक चीज है। अब मुझे बाइक से उतरना पड़ेगा। यहाँ कोई पेट्रोल पंप भी नहीं, रोड बिल्कुल खाली है, लेकिन मुझे बाइक से उतारना पड़ेगा। मेरे पास एक चीज है जो मैं हमेशा पॉकेट में रखता। ये एचपी कैप्सूल है। मुझे कहा गया था ये सिर्फ इमरजेंसी के लिए है। ये एचपी कैप्सूल है। मुझे कहा गया था ये सिर्फ इमरजेंसी के लिए। अब देखते हैं ये क्या करता है। ये एचपी कैप्सूल है। मुझे कहा गया था ये सिर्फ इमरजेंसी ये कैप्सूल का कुछ तो हो रहा। बाइक स्टार्ट हो गई। ये रियल नहीं लगता।